एप्पल अपने मोबाइल को वाटर रेजिस्टेंट बनाने के लिए उसमें से चार्जिंग पोर्ट हटाने वाला है, ऐसा कुछ लोगों ने कहा मेरे कमेंट सेक्शन में जब मैंने वीडियो बनाई हाउ एप्पल स्कैम्ड यू बाय रिमूविंग दैट हेडफोन जैक और तुम्हें वायरलेस एयरपॉड्स बेच के, जबकि जो उन्होंने मार्केट किया था वो सच भी नहीं था। लेकिन चार्जिंग पोर्ट हटाना दैट्स नॉट एट ऑल पॉसिबल। अगर तुम्हें नहीं पता तो एप्पल टाइप सी यूज करता है क्योंकि 2024 एंड तक यूरोपियन यूनियन ने बोला था कि दे वांट अ यूनिवर्सल चार्जर, उसकी वजह से ये एप्पल की इनोवेशन नहीं थी। एंड नाउ इंडियन गवर्नमेंट वांट्स कि मार्च 2025 तक हमें भी एक यूनिवर्सल चार्जर चाहिए। इट्स नॉट जस्ट फॉर एप्पल क्योंकि एप्पल ऑलरेडी कम्स विद टाइप सी नाउ, इट्स फॉर एवरी कंपनी, ताकि कोई कंपनी अपना अलग से कुछ केबल बना के जिसमें इतना अच्छा कुछ है भी नहीं वो ना बेचने लग जाए, जो कि एप्पल पहले करता था। अगर तुम्हें पता होगा एप्पल का दूसरा जो लाइटनिंग पोर्ट होता था उसकी केबल तुम्हें अलग से खरीदनी पड़ती थी, जो कि एप्पल का मस्त एकदम रेवेन्यू सोर्स था, वो खत्म हो गया इसके बाद। सो एप्पल का ये जो दूसरा इनकम सोर्स तुम सोच रहे हो बन सकता है चार्जिंग पोर्ट हटा के टोटली वायरलेस जाने का, दैट्स नॉट पॉसिबल। सेकंड रीजन इज इसकी मार्केटिंग कैसे होगी। अगर मैं अपना पर्सनल ओपिनियन दूं तो एप्पल इसमें ना ज्यादा प्रॉफिट ले सकता है ना इसे ढंग से मार्केट कर सकता है। क्या बोलेंगे, वाटर रेजिस्टेंट बनाना है या फोन को और पतला करना है, क्योंकि वो कैमरा की वजह से और पतला नहीं कर पाएंगे अभी, या फिर गोइंग वायरलेस इज द फ्यूचर। इस चीज को मार्केट करना बहुत मुश्किल हो जाएगा आज की डेट में, क्योंकि ये 2020 नहीं चल रहा है। अभी बहुत लोगों के पास इंटरनेट है, बहुत इंफॉर्मेशन है, बहुत नॉलेज आ गई है लोगों के पास, तो स्कैम करना उतना आसान नहीं है अब। सो डोंट वरी, अगर तुम्हें फ्यूचर इनोवेशन देखनी है तो तुम मैक्स टू मैक्स वो साइड का बटन ही देख सकते हो। एंड ऑल सेट।